क्या आपने कभी सोचा है कि वुड पिकर का दिमाग फट के बाहर क्यों नहीं आ जाता? क्योंकि वो एक सेकंड में 20 बार पेड़ में चूंज मारकर छेद कर देता है और इतनी तेजी से मारने पर वुड पिकर 1400 जी फोर्स लगती है। ये इतना ज्यादा है कि इंसान सिर्फ 100 जी फोर्स लगने पर एक सेकंड में मर सकता है, लेकिन वुड पिकर 1400 जी फोर्स इस वजह से झेल लेता है क्योंकि इसके दिमाग और सर की हड्डियों के बीच में एक फोम जैसा मटेरियल होता है जो कि एक पिल्लो की यानी तकिए के तौर पर काम करता है और सारी एनर्जी जज़ब करके दिमाग की हिफाजत करता है।